Welcome back. Today I am going to discuss a beautiful poem, Rain on the Roof. This poem is from class 9 NCERT book, that is Beehive. When the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? Really, it is very uh, emotional, and it raises the feelings. It refreshes the mind when we hear the sound falling. Raindrops falling on the roof evokes the past memories. Every single drops has echo on our heart. It helps us to remember our past memories. Here poet remembers her mother. She is no more, but he can remember mother very well. Poet's mother used to help poet to sleep well, and it was very uh, nearest to his heart. Let's see the poem one by one. When the humid shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed, and lie listening to the patter of the soft rain overhead. Here poet explains very well. When the humid shadows hover, यानी कि जब आसमान में बादल छा जाता है और तारे जो हैं वो पूरी तरह से ढक जाते हैं, और बादल जो है वो अपने मेलनकली यानी दुख में रोने लगते हैं, इस तरह से बारिश की बूंदें ज़मीन पर पड़ती है। यहाँ पे पोएट कहना चाहता है कि जो बारिश है वो उन आंसुओं की तरह है जो किसी के दुख में, किसी के बिछड़ने में हमारे आँखों से बह निकलती है। What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. It is really very snuggish to feel the raindrops when we feel sleepy, and when we are on our bed pressing the pillows. It is very comfortable to have a healthy sleep. It helps us to sleep well. पोएट यहाँ पे कहना चाहता है कि जो बारिश की बूंदें हैं वो हमारे माइंड को शीतल, बिल्कुल सुकून पहुँचाती है, हमारे माइंड को रिफ़्रेश करती है। हमारे मन में जो भी बुरे विचार होते हैं, नेगेटिव थॉट्स होते हैं, जो डस्ट होते हैं हमारे माइंड में, उस डस्ट को धो डालती है, और हमारा माइंड जो होता है वो बिल्कुल एक शुद्ध, प्योर थॉट्स उसमें क्रिएट होते हैं, और हम अपने पास्ट को याद कर पाते हैं। Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and 1,000 dreamy fancies into busy wing start, and 1,000 recollections weave their air threads into woof, as I listen to the patter of the rain upon the roof. यहाँ पे सेकेंड स्टांजा में पोएट कह रहे हैं कि बारिश की एक एक बूंद हमारे मन को छूती है, और हमारे मन में
एक नई इच्छाएं, हमारे उमंग जगाती हैं, इंटरेस्ट जगाती है। हम गर्मी में, समर सीजन में तप कर, तो हमारे बॉडी जो होते हैं वो टाइट हो जाता है, इंटरेस्ट हम खो देते हैं, थकावट होती है। जब बारिश होती है तो हमारे मन में फिर से एनर्जी आ जाता है, एक्साइटमेंट आता है, इंटरेस्ट आता है हर चीज़ के लिए, हर काम के लिए। और हम बीते हुए दिनों को फिर से याद करते हैं और हम अपनों को याद करते हैं। नए कहानियाँ, नए इंटरेस्ट हमारे मन में फिर से आने लगता है जब भी हम सुनते हैं बारिश की बूंदों को छत के ऊपर, विंडोज में या छत के ऊपर पड़ने वाली एक एक बूंद। लगता है जैसे हमारे मन में हमारे मन को जगा रहा है, हमारे मन को एक नए उम्मीदों से भर रहा है। In the third stanza, now in memory comes my mother as she used in years ago to regard the darling dreamers, or she left them till the dawn। तो यहाँ पे पोएट जो है अपनी माँ को याद करता है। पोएट रिमेंबर्स हर मदर एंड सी इज नो मोर नाउ। अभी जो पोएट की माँ है वो है नहीं, वो, लेकिन पोएट अपनी माँ को याद करता है सालों पहले जब उनकी माँ उनके साथ थी। तो पोएट को हमेशा ज़्यादा देर तक सोने के लिए छोड़ देती थी ताकि पोएट अच्छे अच्छे सपनों में खो जाते थे, और वो यादें पोएट को अभी भी अच्छे लगते हैं। आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी एज आई लिस्ट दिस रिफ्रेन। तो पोएट इस गीत को, इस म्यूजिक को, इस सॉन्ग को जब गा रहा है, इस पोएम को जब लिख रहा है, तो पोएट फिर से वही चेहरा अपने माँ का सामने पाता है, अच्छी तरह से बिल्कुल क्लियर अपने माँ को याद करता है। एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन विच इज प्लेड अपॉन द सिंगल्स बाय द पेटर ऑफ द रेन। यानी ये जो पोएम बना, एक तरह से पोएट का मेमोरी में अपनी माँ को याद करते हुए ये पोएम बना है। यानी एक तरह से हम कह सकते हैं जो रेन है वो सोर्स है बहुत सारे इंस्पिरेशन है बहुत सारे अच्छे काम का। पोएट को इंस्पिरेशन मिला रेन से एक पोएम लिखने का, अपनी माँ को याद करते हुए। उसी तरह से हर एक व्यक्ति जब भी बारिश होती है तो वो कुछ न कुछ अच्छे गीत, तो अच्छे पोएम्स लिख बैठते हैं, हमें इंस्पिरेशन मिलता है। सो रेन इज़ द इंस्पिरेशन फॉर ऑल द इमोशनल and good thoughts and good songs and poems.